फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे चिकन कबाब। चिकन कबाब बनाने के लिए मैंने इधर चिकन लिया है। उसमें धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, गरम मसाला पाउडर, चिकन मसाला पाउडर, अदरक लहसुन की पेस्ट, नींबू का रस, स्वाद के अनुसार नमक और कॉर्नफ्लोर दे देंगे। करी पत्ता, धनिया पत्ता को हम इस तरह से कट करके दे देंगे और एक अंडा दे देंगे। कबाब मसाला को डाल देंगे, अच्छे से उसको मिला लेंगे। 1 टेबलस्पून ऑयल दे देंगे, अच्छे से मिला लेंगे और 30 मिनट्स के लिए उसको रेस्ट में छोड़ देंगे। और ऑयल इधर गर्म कर लेंगे अच्छे से और एक एक करके चिकन पीसेस को डाल देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम में हम चिकन सभी को 6 से 7 मिनट फ्राई कर लेंगे। देखिए, अभी फिर से एक बार अच्छे से तेल को हीट करेंगे। फिर एक एक करके चिकन पीसेस को डाल देंगे। फिर वैसे ही लो टू मीडियम फ्लेम में फ्राई कर लेंगे 6 से 7 मिनट। देखिए, हमारा चिकन कबाब अभी बन के रेडी हो चुका है।